दोस्तों, मैं डॉक्टर मुतुल मोहम्मद आपको अपने वीकली व्लॉग के सिलसिला में डॉक्टर मुतुल मोहम्मद चैनल पर खुशामदीद कहता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप खैर वाफियत से होंगे। दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि पिछले 2-3 व्लॉग नाक के हवाले से बनाए हैं, तो उसी सिलसिले को आगे कंटिन्यू करते हुए आज का व्लॉग भी नाक के हवाले से ही तरतीब दे रहा हूँ। आज जिस मर्ज़ पर बात करूँगा ये बहुत ही आम ही मर्ज़ है, छींकें। छींकें क्यों आती हैं और छींकों से किस तरह निजात हासिल की जा सकती है, इस पर बात करूंगा। छींकें आमतौर पर ज़ुकाम लगने का ही पेशखैमा हुआ करती हैं। आमतौर पर छींकें ज़ुकाम से पहले ही आ जाती हैं। अगर किसी को 1-2 छींक आती है तो वो बेस्ट एंड वेल एंड गुड होता है कि 1-2 छींक आई, थोड़ी बहुत रतूबत या थोड़ी बहुत जरासीम वगैरह यानी जो फेफड़े की तरफ जा रहे थे, नाक में ही थे, तो वो छींक की स्पीड से, क्योंकि बहुत स्पीड से हवा खारिज होती है, तो उसके साथ ही वो निकल जाते हैं। थोड़ा सा नाक साफ हुआ और आप आने वाली मर्ज से बच गए। छींकों बहुत अच्छी अलामत मानी जाती है, लेकिन अगर इसके पीछे यानी ज़ुकामी कैफियत हो तो फिर छींकों के अटैक्स बार बार होते रहते हैं और दौरेदार छींकें आती हैं। कोई कहता है जी मेरे तो ऐसे लगता है जैसे कि फायर ही खुल गया हो, यानी 10-10, 20-20, 50-50 छींकें भी मरीज आए हैं जो बताते हैं कि जी 50 छींकें मुझे एक टाइम में आ जाती हैं। सुबह उठता हूँ ठंडी हवा में आती हैं, कहीं मैं अगर गद्दो गुबार में चला जाऊँ तो उधर आती हैं, यानी इस्लामाबाद वगैरह की तरफ अगर पोलन एलर्जी से भी छींकों से काम शुरू होता है। आमतौर पर छींकें नाक में खारिश की वजह से ही आया करती हैं। नाक की खारिश के मुख्तलिफ असबाब हो सकते हैं, जैसे कि एलर्जी। एलर्जी में आप गर्दो गुबार की एलर्जी भी कह सकते हैं, जिसको आप डस्ट एलर्जी कहते हैं। आप पोलन एलर्जी एलर्जी भी कह सकते हैं, जो इस्लामाबाद पिंडी के इलाके में होती है। इसी तरह आप वेदर एलर्जी भी कह सकते हैं। आप स्मेल एलर्जी भी कह सकते हैं, जैसे कि खुशबू वगैरह से, फूलों वगैरह से आपको मसाइल होते हैं, छींकें आनी शुरू हो जाती हैं, जिससे ज़ुकामी कैफियत होती है। और जो छींकें कई बार ऐसे होता है कि वो मवाद छींकों के बाद नाक कान गला जहाँ होता है उधर इन्फेक्शन शुरू हो जाती है, यानी वो मवाद गले में गिरता है, जिससे गला भी ख़राब हो जाता है। तो कई बार ऐसे होता है कि कानों में भी दर्द जाना शुरू हो जाता है, या टॉन्सिलाइटिस हो जाते हैं, गला सूज जाता है, गले में अंदरूनी या बैरूनी सोजिश हो जाती है। तो छींकें यानी कह लें कि किसी बड़ी मर्ज का पेशखामा भी कही जा सकती हैं, जिससे आमतौर पर यानी जब गला सूजता है या गले में टॉन्सिलाइटिस होते हैं तो आमतौर पर हल्का हल्का फीवर या ज़्यादा फीवर भी हो जाता है, जिससे सांस की तंगी होनी शुरू हो जाती है। आमतौर पर नाक बहुत ज़्यादा बहता है, नाक शुरू हो जाती है या चेहरा भी शुरू हो जाता है, तेज़ बुखार भी हो सकता होता है। आमतौर पर फूलों की खुशबू से, गर्दो गुबार से, ज़ुकामी इन्फेक्शन से छींकें आ जाया करती हैं। नाक में उंगली घुमाने से भी छींक आ जाती है, या नाक का बाल उखाड़ने से भी छींक आ जाया करती है। मौसम की तब्दीली भी इसमें एक काज है। अद्विया जो छींकों पर ज़्यादा काम करने वाली हैं उनमें आर्सेनिकम, बरायोनिया, एकोनाइट, कार्बोनिम सल्व, यूफ्रीजिया, जलसीमियम, साइकेलिमन, एपिका, काले आयोडाइड, सबारला, नेट्रोमेयर, सेंगोनेरिया, अस्टकटा, नक्सवामिका, सल्फर, एलम सीपा, थूजा, आर्म ट्राइफाइलम, लमना माइनर बहुत अच्छी दवाइयाँ हैं। अगर सुबह सुबह छींकें आएँ तो अमोनियम कार्ब, कास्टिक कम, सल्फर और जलसीमियम दवाई होती है। शाम को ज़्यादा छींकें आएँ तो सल्फर, पल्स्टीला, सिस्टस कैनाडेस और आयोडियम बड़ी अच्छी दवाइयाँ हैं। रात को अगर छींकें ज़्यादा आएँ तो आर्म ट्राइफाइलम, र्यूमिक्स, लापस्कोर बहुत ही आला अद्वियात हैं। ज़ुकाम के बगैर ही छींकें ज़्यादा आएँ तो कल्केरिया कार्ब, अमोनियम म्योर, एगेरिकस, यूफ्रीजिया, ट्यूक्रियम, मरक्साल, सीपिया दवाई हुआ करती है। खांसी के बाद छींक आए, यानी अक्सर देखा होगा आपने कि बहुत सारे लोगों का ऐसे होता है कि वो खांस रहे हैं, खांसते खांसते जब खांसी का एंड होता है तो छींक आती है। तो ये वैसे बहुत बड़ा सिम्टम अगारिकस का है। तो इसमें और भी अद्वियात काम करते हैं, जैसे कि मैंने बताया अगारिकस, अर्जेंटम नाइट्रिकम, बेलाडोना, सेकोला और कार्बोविज बहुत अच्छा काम करती हैं। मतवातर बेहिसाब छींकें आए तो जैसे कि अभी मैंने बताया था कि 50-50, 60-60 छींकें अटैक होते हैं, जैसे कि फायर ही खुल गया, बमबारी हो रही है जैसे छींकों की। तो आर्सेनिकम, अमोनियम म्योर, कार्बोविज, कार्बोनिमेलस, कार्बोनिम सल्फ, क्यूकस केक्टाई, मरक्साल, डल्का मारा, नक्सवामिका, सल्फर, सबारला, अस्टकटा बहुत आला दवाइयाँ हैं। इसमें आप नेट्रोम्योर भी शामिल कर सकते हैं। दमा के साथ अगर छींकें, दमा यानी सांस की तंगी और सांस मुश्किल से आए और साथ छींकें आए तो आर्सेनिकम, नेट्रम सल्फ, डल्का मारा, कार्बोविज और नाजा दवाई हुआ करती है। लेरिंक्स में गुदगुदाहट के साथ छींकें आए तो छींकों के दौरे ही पड़े तो अगेरिकस, नेट्रोम्योर, जेलसीमियम, सबारला, रस्टाक्स दवाई होती हैं। नींद के दौरान छींकें, अक्सर आपने देखा होगा बच्चे
या बड़े भी कई बार नींद के दौरान ही छींक रहे होते हैं तो एसर नाइट्रिकम पल्स्टीला अमोनियम में से दवाई देखेंगे। कपड़े उतारने पर छींके ज्यादा हैं तो हेपरसलम मर्कसाल टस्टाक्स दवाई होती है। जोरदार शदीद छींके हैं तो आर्सेनिकम ब्रायोनिया ब्रेटाकार्ब सेना गंबोजिया एपिकाग थूजा दवाई होती है। 5 मिनट के बाद छींक आए तो सेंगा बहुत अच्छी दवाई है। गर्म कमरे में अगर छींके आए तो आमतौर पर एलमसीपा दवाई हुआ करती है। अगर खुशबू वगैरह से छींके ज्यादा आए तो आमतौर पर एलमसीपा सबारला सेंगोनेरिया और ट्यूबर दवाई हुआ करती है। अगर सर्दी की वजह से छींके आए तो एकोनाइट ब्रायोनिया जलसीमियम काली आयोडाइड नक्सवामिका सबारला सेंगोनेरिया काली बाइक्रोम दवाई हुआ करती है। छोटे बच्चों की छींकों के लिए एकोनाइट बेलाडोना अमोनियम कार्ब कैमोमेला हेपरसलर सुम्बक्स नैग्रा नक्सवामिका स्टकटा डल्कामारा मर्क रोबर और सल्फर में से दवाई आप सिलेक्ट करेंगे। अगर छींकों की वजह से मुसलसल ही नाक बहना शुरू हो जाए यानी साथ ही नजला जुकाम शुरू हो जाए और मुतवातर टूटी की तरह चले तो अस्टकटा ट्यूकरियम अम्यूनियम म्योर में से देखेंगे। साथ शुरू में बिल्कुल आप एलमसीपा और यूफ्रीजिया भी ट्राई कर सकते हैं। नाक में उंगली घुमाने की आदत के साथ अगर छींकें आती हैं तो आरम ट्राइफेलम सैना और जिंकम मेड दवाई होती है। अगर छींकों की मर्ज बहुत पुरानी हो जाए तो आमतौर पर आरममेट आरम में और कलकेरिया सफटीडा हेपरसलो काली आयोडाइड कालीबाइक्रोम मर्कसाल हेपोजीनम पल्स्टीला सीपिया स्लेशिया ट्यूक्रियम और स्टकटा में से देखेंगे। सूंघने की हिस्स तेज होने की वजह से कोई भी मर्ज नाक में आती है या छींकें ज्यादा आती हैं तो एकोनाइट आरममेट बेलाडोना चाइना ग्रेफाइटस काफिया अग्नेशिया काल्चिकम लाइकोसोमिका ओपियम फास्फोरस सीपिया और लाइसिन दवाई हुआ करती है। बात कर रहा था छींकों पर। वस्सलाम।